Hello engineers, this is Anupama and welcome back to PTS CAD Export. Hope every one of you are safe and doing well. So in today's video, we'll discuss how to design a complete industrial shade in Revit structure. So keep watching the video till end because it's going to be a very interesting one. And if you are new to this channel, then please don't hesitate to subscribe it and click the bell icon to get notified for all the upcoming interesting videos in future. So without further ado, let's start the video. So let me first explain some of the internal specification of a warehousing shade or an industrial shade. Normally, the warehousing shade or an industrial shades are civil structure at the base and they are pre-engineered buildings on top, known as PEV, which are steel galvalume structure. And when we speak about specification, the most important point is the height of the shade. So typically, the center height is the maximum height of the shade. And from there, you have a sloping roof coming down from both ways. The second most important point in a warehouse is the roofing, and these roofs are galvalume steel sheets. Below the galvalume steel roof, you can also put insulation so that the heat of the warehouse doesn't come in. And the third most important aspect is the flooring, and the flooring are of three types. The first is laser screed, then PDF and FM2. So when we talk about the industrial building or industrial shade, the flooring is actually measured in terms of weight bearing capacity or load bearing capacity. And normally in a warehouse shade, the strength of a floor is about 5 to 6 metric ton per square meter. But if it is an industrial shade or building, then it would be much higher. So now let's move into the software and learn how to design a warehouse shade or an industrial shade. So first of all, we'll prepare a layout so that we can decide the position of column and place the column in proper position. Okay, then let's prepare a layout. We'll consider a vertical distance between two lines 30 foot, and similarly the distance between two horizontal line will be 30 foot. Then go to structure, grid, as the distance between the two lines is similar, then we'll take the offsets for that thick line, then we'll create an offset of 30 foot. Created. Now we'll change the name. Let's give it 1. Similarly, we'll change the other one. It's 2. So now we'll place the vertical grid, the horizontal grid. So the horizontal distance is also 30 foot. Let's pick line and give the offset of 30 foot. Then we'll select this. We don't need outside this line, we need inside this line.
Now we'll place column. For that, we have to go to column. Then we'll take the option add grid and then we'll select all the grids. So automatically the column will be placed. Finish it. And you can see the columns are placed in all the intersections of the line. Now we'll change the height of the column. Okay, for that we have to go to elevation and east. Now we'll increase the height of the level, this level 2, then automatically the height of the column will increase. So we'll give at 15 foot, so it will be 4.5 meter. So you can see the height of the column is also increased. So now let's see in the 3D. Now we'll place the truss. So for that we have to delete the column, the middle column, so that we can place the truss. For that we have to go to level 2. Now we'll delete the columns. Let us first select the column. So delete it. So now we'll place the truss. So you can place the truss jitna bhi aapko length chahiye utna hi aapko place kar sakte ho truss. And अभी हम लोग ट्रस प्लेस करेंगे, सो हमें पहले लेवल 2 पे जाना पड़ेगा. यहाँ से हम लोग को स्ट्रक्चर, वी हैव टू सेलेक्ट द स्ट्रक्चर, देन फ्रॉम हियर ट्रस. सो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर आपका जो ट्रस आया है यहाँ पर वो भी फ्लैट ट्रस स्टैंडर्ड. सो अगर आपको कुछ अलग टाइप का ट्रस लेना है तो हम लोग यहाँ से लोड फैमिली कर सकते हैं. तो जैसे हम लोग बीम और कॉलम के लिए करते हैं, वैसे हम लोग यहाँ से लोड फैमिली करके वैसे हम लोग ऐड कर सकते हैं. सो यहाँ से हम लोग यूएस इंपीरियल चूज करेंगे, सेलेक्ट करेंगे. देन फ्रॉम हियर ये जो है आपका आर्किटेक्चर और एम ए पी के लिए हम लोग सेलेक्ट करते हैं. हम लोग को स्ट्रक्चर पे जाना है, सो हम लोग यहाँ से नीचे स्क्रॉल कीजिए तो आपको दिखाई देगा स्ट्रक्चरल फ्रेमिंग बोल के. तो ये सॉरी स्ट्रक्चरल ट्रसेस, यस दिस वन. सो ओपन इट. सो यहाँ से आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ आपको दिखेगा ट्रसेस, तो यहाँ से हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं. सो यहाँ पर प्रीव्यू देख रहे हैं आपको कौन सा आपको चाहिए. सो हम लोग एक साथ यहाँ पर अलग अलग टाइप का ट्रसेस सेलेक्ट कर सकते हैं और उसको लोड कर सकते हैं. तो जो भी ट्रस आपको चाहिए अलग अलग टाइप का. तो पहले नॉर्मल से एक सेलेक्ट कर लेते हैं. सो हम लोग आपका सिंपल टाइप का कुछ ले लेते हैं. सो ये हवे गेबल ट्रस. और आप लोग को मतलब आप लोग जितना भी आप लोग यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो करके लोड कर सकते हो. तो मैं
दो टाइप का सेलेक्ट कर लेती हूँ, ओपन करती हूँ। सो अभी हम लोग को यहाँ पर प्रॉपर्टीज में दिख जाएगा कि वो लोड हुआ है कि नहीं। देखिए यहाँ पर दोनों ही लोड हो गया आपका, फिनट्रस एंड हॉबे फ्लैट ट्रस। सो अभी हम लोग ये हॉबे फ्लैट हॉबे गेबल ट्रस सिक्स पैनल, ये दोनों हम लोग ने सेलेक्ट किया था। ये पहले यहाँ पर मोस्ट रिसेंटली यूज टाइप जो सेलेक्ट किया हम लोग ने, तो मैं ये हॉबल्स गेबल ट्रस सेलेक्ट करूँगी। अभी मैं प्लेस करूँगी। सो मिड पॉइंट टू मिड पॉइंट हम लोग प्लेस करेंगे। ये प्लेस हो गया है, सिमिलरली इसको भी प्लेस करना है। ध्यान से प्लेस करना है मिड पॉइंट टू मिड पॉइंट। सब में प्लेस कर देंगे। लास्ट है ये, इसको प्लेस कर देते हैं। सो थ्री डी पे देखिए यहाँ पर प्लेस हो चुका है। सो अभी हम लोग इसका प्रॉपर्टीज कुछ देख लेंगे जो हम लोग यहाँ से चेंज कर सकते हैं, इसका ट्रस का हाइट एंड ऑल। सो अभी हम लोग एक एक प्रॉपर्टीज देखेंगे कैसे हम लोग चेंज कर सकते हैं ट्रस का। सो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि इसका हाइट को हम लोग कैसे चेंज कर सकते हैं। उसके फॉर दैट वी हैव टू सेलेक्ट द ट्रस। फर्स्ट वाला सेलेक्ट करने के बाद अगर हम लोग ऐसे टाइप करेंगे देन सिमिलर जो आपका ट्रस होगा वो आपको सेलेक्ट हो जाएगा अपने आप, ठीक है। देन यहाँ पर प्रॉपर्टीज पे आपको प्रॉपर्टीज के अंदर डायमेंशन पे ट्रस हाइट बोल के कुछ आएगा। सो उस पर हम लोग उसका हाइट चेंज कर सकते हैं। तो हम लोग 10 फुट का लेते हैं अप्लाई। सो देखिए सबका हाइट चेंज हो गया है सिमिलरली। सो आपको एक ही सेलेक्ट करने के बाद अगर आप ऐसे प्रेस करेंगे तो वो सेलेक्ट हो जाता है आपका, जो भी सिमिलर टाइप का होता है सेलेक्ट हो जाता है। सो आपका जो ये ट्रस है, ट्रस का जो पार्ट्स है उसके बारे में बोल देती हूँ। जो ये अपर पार्ट है इसको बोला जाता है टॉप कॉर्ड एंड द बॉटम वन इज कॉल्ड एज बॉटम कॉर्ड। और जो ये वाला पार्ट है इसको बोला जाता है वर्टिकल वेव एंड दिस वन डायगोनल वेव, ठीक है। सो अभी अगर हम लोग को ये आपका जो सेक्शन है ट्रस का ये सब को हम लोग को चेंज करना है, इसका डायमेंशन वगैरह जो भी हो, जैसे कि टॉप कॉर्ड बॉटम कॉर्ड और जो वर्टिकल वेव एंड डायगोनल वेव, इसका जो अगर सेक्शन चेंज करना है हम लोग को अकॉर्डिंग टू द रिजल्ट्स, तो हम लोग कैसे कर सकते हैं। सो फॉर दैट हम लोग को पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा, देन वी हैव टू गो टू एडिट टाइप। देन यहाँ से हम लोग को पहले डुप्लीकेट करना है। सो यहाँ पर स्टैंडर्ड टू बोल के लिखा है एंड ओके, ठीक है। देन यहाँ से हम लोग प्रीव्यू कर सकते हैं उसको, यहाँ से प्रीव्यू कर सकते हैं। सो यहाँ पर देखिए ये जो है टॉप कोड वर्टिकल वेव। सो यहाँ से हम लोग चेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू रिजल्ट। सो जैसे यहाँ पर टॉप कोड हो गया आपका जो ये वाला पार्ट है, इसका अगर आपको फ्रेमिंग टाइप चेंज करना है तो यहाँ पर आप क्लिक कीजिए एंड यहाँ पर आपको अलग अलग टाइप का फ्रेमिंग दिखेगा। सो अभी फिलहाल कोई भी हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। सो मैंने ये सेलेक्ट कर लिया। देन फॉर वर्टिकल वेव, ठीक है, यहाँ पर सेट फ्रेमिंग टाइप। सो मैंने ये सेलेक्ट कर लिया। देन डायगोनल का सिमिलर रखते हैं विद वर्टिकल वेव
और इसका जो बॉटम कॉर्ड है जो हम लोग ने वर्टिकल लिया था, टॉप कॉर्ड लिया था, उसके हम लोग ले लेते हैं अभी, ठीक है। तो उसके बाद अप्लाई करके ओके करना है, ठीक है। सो आपका चेंज हो गया, सबका चेंज हो गया है। सपोज अगर आप लोग ने एक को सेलेक्ट किया है और फिर उसका सिर्फ इसी का प्रॉपर्टीज चेंज हुआ है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, जो भी सेकंड होगा आपका ट्रस्ट उसको सेलेक्ट करके ऐसे प्रेस करके देन आप लोग यहाँ से, एक बार दिखा देती हूँ, इसको सेलेक्ट किया फिर ऐसे किया, फिर यहाँ का यहाँ पे आप लोग को दिख जाएगा स्टैंडर्ड टू बोल के, जो हम लोग ने डुप्लीकेट किया था कॉपी, इसका आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो आप लोग ये सेलेक्ट करेंगे तो आपका सेलेक्ट हो जाएगा दूसरा जो ट्रस है। बट अभी यहाँ पर मैंने सब कुछ सेलेक्ट किया हुआ था तो सबका चेंज हो गया है यहाँ पर प्रॉपर्टीज, ठीक है। तो देख सकते हो आप यहाँ पर प्रॉपर्टीज चेंज हो गया है। सो कुछ कुछ और प्रॉपर्टीज है जो मैं आपको दिखाती हूँ। सपोज आपको इसका जो ट्रस है इसका उसको रोटेट करना है कुछ एंगल में, तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो। देन यहाँ पे आपको दिखेगा कुछ रोटेशन एंगल, ठीक है। सो मैं यहाँ से दिखाती हूँ, सो देखिए ये इस तरफ रोटेट हो गए। अगर आप लोग को रोटेट करना है तो आप लोग इसको रोटेट कर सकते हो। अगर आप लोग यहाँ पर माइनस दिया, माइनस 15 डिग्री दिया, तो वो आपका दूसरा तरह रोटेट होगा, ठीक है। बट हम लोग को अभी रोटेट करना नहीं है, जैसा है वैसे ही रखना है, ठीक है। फिर जो दूसरा प्रॉपर्टीज है, जैसे कि आपका जो यहाँ पर बियरिंग कॉर्ड है, यहाँ पर अगर हम लोग को इसका पोजीशन चेंज करना है ट्रस का, सो हम लोग यहाँ पर बियरिंग कॉर्ड में जाके यहाँ पर हम लोग अगर टॉप सेलेक्ट करेंगे, अप्लाई करेंगे, तो देखिए इसका पोजीशन चेंज हो जाएगा आपका, ठीक है। तो अभी हम लोग को फिलहाल ऐसा नहीं चाहिए, ठीक है। देन द अदर प्रॉपर्टीज इज दैट सेलेक्ट करते हैं, बट सो सपोज आपको ये जो टॉप कॉर्ड है इसको आपको नहीं चाहिए, तो आप यहाँ से अनचेक कर सकते हो, देन आप अप्लाई करोगे तो यहाँ पर आपका ऐसा हो जाएगा। जैसे कि पर्लिंस वगैरह अगर प्लेस करना होता है, तो अभी फिलहाल नहीं कर रहे, तो मैं आपको सिर्फ दिखा रही हूँ आप कैसे कर सकते हो इसको। सो हमको अनचेक नहीं करना है इसको। देन आप इसका जो बॉटम कॉर्ड है उसको भी अनचेक कर सकते हो, जैसे कि इसको अनचेक करके आपको सिर्फ अप्लाई करना है। सो देखिए, सो अगर हम लोग को बीम वगैरह प्लेस करेंगे किया होता तो हम लोग इसको अनचेक कर सकते थे, बट अगर हम लोग ने अभी प्लेस किया नहीं है सो हम लोग को इसको अनचेक नहीं करना है, सो इट विल बी सेम, ठीक है। सो इन दिस वे वी कैन चेंज द हाइट, मेंबर एंड टाइप ऑफ द ट्रस, ओके। और अगर अभी हमें मतलब ये ट्रस फैमिली से रिमूव करना है, दैट मीन्स अगर हम ये एज एन ऑब्जेक्ट सेलेक्ट किया हुआ है हर एक सेक्शन, ठीक है। सो हम कुछ भी सेलेक्ट करेंगे तो ये कम्प्लीटली सेलेक्ट होगा। सो अगर हमें इंडिविजुअली सेलेक्ट करना है, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमको ट्रस सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। सो देखिए अभी मैंने जब सेलेक्ट किया, ये कम्प्लीट एज एन ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हुआ है, कम्प्लीट ट्रस, ठीक है। देन यहाँ जो ऑप्शन है रिमूव ट्रस फैमिली, यहाँ से हम लोग रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो रिमूव हो गया, देखिए हर एक अलग अलग सेक्शन हम लोग सेलेक्ट कर पा रहे हैं। ये एक सेक्शन हो गया, तो ये एक सेक्शन हो गया। सो अभी आप सेक्शन को अलग से सेलेक्ट करके आप यहाँ से एडिट टाइप से आप उसका डुप्लीकेट करके आप हर एक का सेक्शन चेंज कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर नीड्स, ठीक है। देन सपोज अगर हमें सर्कुलर टाइप का कुछ ट्रस चाहिए, देन हमें उसके लिए हमें क्रिएट करना पड़ेगा एडिट फैमिली करके, ठीक है।
सो कैसे हम लोग वैसे सर्कुलर ट्रस बना सकते हैं, सो मैं वो दिखाती हूँ। पहले हमें इसको सेलेक्ट करना है, देन वी हैव टू गो टू एडिट फैमिली, ठीक है। सो अभी हम लोग ये जो आपका टॉप कर्ड है और जो ये वर्टिकल वेव और डायगोनल वेव है इसको हम लोग डिलीट करते हैं, ठीक है। सेलेक्ट करके उसको डिलीट करते हैं, ठीक है। देन हम लोग यहाँ से आपका क्रिएट पे जाएंगे, क्रिएट पे जाएंगे, देन फ्रॉम हियर टॉप कोड, ठीक है। विल सेलेक्ट टॉप कोड, देन हमें सर्कुलर बनाया ना, इसलिए हमें हम ये रेडियस आर्क लेंगे, स्टार्ट एंड रेडियस आर्क सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। सो स्टार्ट पॉइंट, रेडियस पॉइंट, तो आपको जितना भी रेडियस का लेना है आप यहाँ से ले सकते हो अकॉर्डिंग टू योर रिपोर्ट, अकॉर्डिंग टू योर नीड्स। जैसे भी सेक्शन का डायमीटर लेना है आप लोग यहाँ से ले सकते हो, ठीक है। और अगर हम लोग को कुछ ऐसा टाइप का अगर बनाना है जहाँ पे आपका एक तरफ से हाइट हो और एक तरफ से स्लोप हो, हम लोग वैसे भी क्रिएट कर सकते हैं। अभी हम लोग को यहाँ पर वर्टिकल वेव और डायगोनल वेव क्रिएट करना है, उसके लिए हम क्रिएट पे जाना है और यहाँ पे वेव सेलेक्ट करना है, ठीक है। सो अभी हम लोग ड्रॉ करेंगे, पहले हम लोग मिड पॉइंट से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। देन अभी हम लोग डायगोनल और वर्टिकल लाइंस बनाएंगे। कुछ नीचे तो आ गया ये, चेंज करते तो एक साइड का हम लोग ने क्रिएट कर लिया है, तो अभी हम लोग इसका मिरर नहीं करेंगे, क्योंकि मिरर करेंगे तो इसका आपका कुछ अलग ही शेप बन जाएगा, ठीक है। सो हमें मिरर नहीं करना है, हम सिमिलरली इसका बना लेंगे इससे। सो हम लोग एक काम करेंगे, इसका कुछ हॉरिजॉन्टल लाइंस क्रिएट कर लेंगे सो दैट इसका रेफरेंस हम लोग को मिल जाए, ठीक है। अकॉर्डिंग टू डेट हम लोग उसको बना सके। ठीक है, सो अभी हम लोग प्लेस करेंगे एक एक करके। सो ये बन गया है, अब
ये रेफरेंस लाइन हम लोग डिलीट कर देंगे। ठीक है, ये हो गया आपको। देन इसको हम लोग क्या करेंगे, लोड इनटू प्रोजेक्ट करेंगे। प्रोजेक्ट वन है, नो इट्स EWS। ओके, सो लेट्स सी ये होता है कि नहीं। थोड़ा टाइम लगता है ये लोड होने पर। प्लेस हो गया है, सो ऐसा कुछ क्रिएट हुआ है आपका। सो आप यहाँ से इसका सेक्शन का जो भी प्रॉपर्टीज आप चेंज कर सकते हैं, सिमिलरली जैसे हम लोगों ने किया था। सो सेलेक्ट करके हम लोग यहाँ से इसका प्रॉपर्टीज चेंज कर सकते हैं। ठीक है, एडिट टाइप पे जाके इसका जैसा भी सेक्शन आपको लेना है, यू कैन टेक फ्रॉम हियर डुप्लीकेट करके, सो वी कैन चेंज दैट। सो जैसे कि आपका ये सेलेक्ट करने से आप यहाँ पर एडिट टाइप पे जाके नॉर्मली देखिए, यहाँ से आप लोग टॉप कॉर्ड इसका वर्टिकल वेब जो भी है वो आप चेंज कर सकते हैं यहाँ से आसानी से। ठीक है, सिमिलरली जो भी मैंने पहले लिखा है। सो अभी हम लोग इस पे GI शीट प्लेस करेंगे। उसके लिए हम लोग जो पहले नॉर्मल आपका था ट्रस उसमें ही करेंगे। इस पे हम लोग GI शीट्स अभी प्लेस करेंगे। सो अभी हम लोग पर्लिन प्लेस करेंगे और उसके ऊपर रूफ प्लेस करेंगे। सो पहले पर्लिन प्लेस करने के लिए हमें पहले उसका रेफरेंस प्लेन लेना है। ठीक है, सो लेवल 2 पे जाके हम लोग को उसका रेफरेंस प्लेन लेना है। सो पर्लिन आपको हम लोग आइदर आपका फ्रंट व्यू से प्लेस कर सकते हैं या फिर बैक व्यू से। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर चेक कर लेते हैं ये कौन सा व्यू में है आपका। ठीक है, सो ये फ्रंट व्यू जो है आपका ईस्ट में है और जो बैक व्यू है आपको वेस्ट में है। ठीक है, सो हम लोग एलिवेशन में जाके ईस्ट में जाते हैं फ्रंट व्यू में। यहाँ से हम लोग इसका आपका रेफरेंस प्लेन सेट कर देंगे। सो गो टू स्ट्रक्चर, देन अंडर वर्क प्लेन यहाँ पर आपका रेफरेंस प्लेन है। सेलेक्ट रेफरेंस प्लेन, देन आप लाइन भी सेलेक्ट कर सकते हो या फिर पिक लाइन्स। ठीक है, सो मैंने पिक लाइन्स लिया है अभी यहाँ से। सो मैंने रेफरेंस प्लेन सेट किया है। सो ये रीनेम कर देते हैं, सो ABC बोल के रीनेम कर देती हूँ। ठीक है, फिर अभी हम लोग को बीम प्लेस करना पड़ेगा। फॉर दैट वी हैव टू गो टू लेवल 2। ठीक है, सो लेवल 2 में हम लोग ने रेफरेंस प्लेन प्लेस किया है कौन सी तरफ से, इस तरफ से। सो उसी तरफ से हम लोग को आपका बीम प्लेस करना है। सो अभी हम लोग आपका बीम प्लेस करेंगे। नॉर्मली पर्लिन्स के लिए हम लोग एल सेक्शन या फिर सी सेक्शन सेलेक्ट करते हैं पर्लिन्स के लिए एंगुलर सेक्शन। सो पहले बीम सेलेक्ट करते हैं, देन हम लोग यहाँ से लोड फैमिली करते हैं सेलेक्ट। देन लेट अस गो टू डॉक्यूमेंट्स, यहाँ से हम लोग को स्ट्रक्चर फ्रेमिंग सेलेक्ट करना है। स्टिल, सो हम लोग यहाँ से आपका एल एंगल लेते एंगुलर। ठीक है, ओपन, सो हम लोग सब सेलेक्ट कर लेते यहाँ से। कंट्रोल प्रेस करके आप लोग सब सेलेक्ट कर सकते हो यहाँ से। सो अकॉर्डिंगली आप लोग कर सकते हो, अगर आप लोग को एल सेक्शन लेना है तो एल ले सकते हो, सी लेना है तो सी ले सकते हो।
चलो ओके कर देते हैं यहाँ से। ठीक है, सो ये लोड हो रहा है आपका। सो देखिए यहाँ पर आपका लोड हो गया है एल सेक्शन। सो हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं कोई भी एक सेक्शन। सो हम लोग ये लेते हैं आपका 6x6x1। ठीक है, सो हम लोग पेस्ट करते हैं। देखते हैं इसका, सॉरी एलिवेशन में देखते हैं इसका प्लेस हुआ है कि नहीं। तो ये प्लेस्ड हो गया है यहाँ पर, देखिए सेलेक्टेड है ये वाला जो है, इसको दिख नहीं रहा है। सो हम लोग इसका थोड़ा साइज इंक्रीज कर देते हैं। ठीक है, अब इसका हम लोग को जस्टिफिकेशन चेंज करना है। सो ये टॉप है तो हम लोग को यहाँ पे बॉटम सेलेक्ट करना है। अप्लाई, सो यार प्लेस हो गया। अभी हम लोग इसका कॉपी भी कर सकते हैं या फिर ऐड भी कर सकते हैं। ठीक है, सो सेलेक्ट करके ऐड कर देते हैं। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन आता है मूव टू सेकंड एंड लास्ट, तो हम लोग को सेकंड प्लेस करना है। ठीक है, फिर कितना नंबर प्लेस करना है तो हम लोग यहाँ पर आपका 5 नंबर प्लेस कर देते हैं। ठीक है, 45 है पर्टिकुलर डिस्टेंस पे हम लोग उसका प्लेस कर देते हैं। तो ये प्लेस्ड हो गया आपका बीम यहाँ पर, बट हम लोग ने फोन नंबर लिया था तो कम्प्लीटली ये प्लेस नहीं हुआ आपका, तो हम लोग यहाँ इंक्रीज कर देते हैं इसका नंबर। ठीक है, तो इसका जो नंबर है हम लोग इसको 6 कर देते हैं। सो अब ये अपने आप आपका डिस्टेंस ले लिया है, सो कम्प्लीटली प्लेस हो गया आपका यहाँ पर। अभी हम लोग इसका आपका मिरर करेंगे दूसरा साइड पे। तो पहले हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे इसको, देन मिरर पिक लाइन, सो दूसरा तरफ भी आपका प्लेस हो गया है। सो अभी देख लेते हैं 3D, सो 3D पे देख लेते हैं कैसे प्लेस हुआ है। सो देखिए प्लेस्ड हो गया अच्छे से। तो आपको जैसे भी चैनल आपको लेना है आप ले सकते हो, लोड फैमिली कर सकते हो, देन आप प्लेस कर सकते हो। सो ये अच्छे तरीके से प्लेस हो गया है। नाउ हम लोग देखेंगे कि हम लोग रूफ कैसे प्लेस कर सकते हैं। सो अभी हम लोग रूफ प्लेस करेंगे। सो नॉर्मली आपका GI शीट से प्लेस किया जाता है, बट अभी रेविट पे वो ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। सो हम लोग नॉर्मली आर्किटेक्चरल रूफ प्लेस करेंगे। फॉर दैट हम लोग को आर्किटेक्चर पे जाना है। ठीक है, देन हमें ये रूफ वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। देन यहाँ से आपका रूफ बाय एक्सट्रूशन, ठीक है, सो ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए। देन अभी हम लोग यहाँ से आपका जो हम लोग प्लान सेट करेंगे और वो हम लोग को 3D पे ही क्रिएट करना है। ठीक है, और इसका रूप जो है वो भी हम लोग को 3D पे ही क्रिएट करना है। ठीक है, सो हम लोग पहले यहाँ से एक पिकअप प्लान कर सकते हैं या फिर यहाँ पर नेम करेंगे, तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो कौन सा ग्रिड पे लेना है प्लान। ठीक है, बट फिलहाल अभी हम लोग पिकअप प्लान करेंगे। ठीक है, देन ओके। सो यहाँ से हम लोग कोई भी प्लान ले सकते हैं, तो आप कोई भी प्लान चूज कर सकते हो, ये एंगल में भी चूज कर सकते हो। ठीक है, या फिर ये डायगोनल में कोई भी, फिलहाल हम लोग ये वाला सेलेक्ट कर लेते हैं। ओके,
ये आपका प्लान सेलेक्ट हो गया। सो जिसका हम लोग ने प्लान सेलेक्ट किया है, ठीक है, तो मैंने ये टॉप कॉर्ड आपका सेलेक्ट किया है, तो कोई भी आप सेलेक्ट करोगे उसका फॉन्ट भी हम लोग को आना है, ठीक है। सो अभी जो हम लोग को रूफ प्लेस करना है वो आपका उसका फॉन्ट भी से प्लेस करना है जिसका हम लोग ने सेट प्लेन किया है, पिक द प्लेन, उसका फ्रंट व्यू में आना है। सो उसका फ्रंट व्यू आपका लेफ्ट में है, ठीक है। फिर अभी हम लोग को जो रूफ है उसको एंगल का आपका टॉप से क्रिएट करना है, ठीक है, एंगल का टॉप से क्रिएट करना है। सो जितना थिकनेस है आपका यहाँ पर उतना थिकनेस का हम लोग को ऑफसेट लेना है, ठीक है। सो यहाँ पर थिकनेस आपका 400 mm दिखा रहा है, मतलब 1 फीट से भी ज़्यादा है। सो इतना नहीं होता तो हम लोग उसको चेंज करेंगे अभी। सो यहाँ पर हम लोग डुप्लीकेट करेंगे, ठीक है। सो ऑलमोस्ट आपका यहाँ जेनेरिक 1 कर देते हैं इसका नेम। फिर यहाँ से आपका एडिट करना है, देन यहाँ पर आपका हम लोग ऑलमोस्ट आपका 2 इंच का ले लेते हैं, ठीक है, 2 इंच का ले लेते हैं, ओके। सो अभी हम लोग ने जितना थिकनेस लिया है उतना ही हम लोग को यहाँ पर ऑफसेट डालना है, ठीक है। तो अगर हम लोग ऑफसेट यहाँ पर अभी 2 इंच का ले लेंगे, ठीक है, जितना थिकनेस डालना है याद रखना उतना ही हम लोग को ऑफसेट लेना है उसका, ठीक है। सो अगर हम लोग यहाँ पर ऑफसेट नहीं लिया तो क्या होगा, ऑफसेट तो ये जो आपका पर्लिन है पर्लिन में ये आपका इंटरसेक्ट कर लेगा, आपका जो हम लोग रूफ क्रिएट करेंगे वो आपका पर्लिन के अंदर इंटरसेक्ट कर लेगा। अगर ऑफसेट सेट किया है तो अभी ये डेप्थ वाइज क्रिएट होगा, ठीक है। सो अभी हम लोग क्रिएट कर लेते हैं, तो इसका टॉप से हम लोग क्रिएट करेंगे, ठीक है। सो अभी हम लोग ने ऑफसेट लिया है इसलिए आपका डेप्थ वाइज ये क्रिएट होगा। इसका भी हम लोग थोड़ा इंक्रीज कर देते हैं, इसका लेंथ थोड़ा इंक्रीज कर देते हैं। इस साइड से भी थोड़ा इंक्रीज कर देते हैं। सो अभी हम इसका मिरर कर देंगे, ठीक है, सेलेक्ट करके तो मिरर एक एक्सिस, ठीक है। सो आपका हो गया सेट। तो अभी यहाँ पर आपका गैप हो गया है तो इसका हम ट्रिम एंड एक्सटेंड कर सकते हैं, तो ये आपका ज्वाइन हो गया है, ठीक है। तो अभी हम लोग फिनिश करते हैं। सो अभी हम लोग यहाँ पर 3D पे ऑलरेडी आपका रूफ जो है वो प्लेस हो गया है, बट आपको यहाँ पर दिख नहीं रहा है, ठीक है। सो उसके लिए हम लोग को विजिबिलिटी ग्राफिक्स को ऑन करना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ प्रॉपर्टीज में जाके जो विजिबिलिटी ग्राफिक्स है उसका ऑप्शन देखना है। ये आपको इसको एडिट करना है, ठीक है। सो यहाँ से आर्किटेक्चर सेलेक्ट करना है, देन यहाँ से हम लोगों को नीचे आना है। सो रूफ को ऑन करना है, देन ओके।
देख सकते हो आप लोग यहाँ पर प्लेस हो गया। सो अभी हम इसका टॉप व्यू में आना है आपको, ठीक है, देन सेलेक्ट करके इसको ड्रैग करना है। सबको जितना ड्रैग करना है आप उतना ड्रैग कर सकते हो। सो ये देखिए आपका प्लेस हो गया है। सो अभी हम लोग जो रूफ है इसको हम लोग आपका वो भी कर सकते हैं, क्या बोल रहे हैं, इसका हम लोग ग्लास भी प्लेस कर सकते हैं, इसका मटेरियल जो ग्लास में चेंज कर सकते हैं। नॉर्मली जो आपका इंडस्ट्रियल शेड्स होता है उसमें तो ग्लास यूज नहीं कर किया जाता है, बट अगर कभी हम लोग का मतलब रेजिडेंशियल में कुछ बनाना हो तो हम लोग कैसे इसका ग्लास प्लेस कर सकते हैं। फॉर देट हम लोग इसको सेलेक्ट करना है, ठीक है, देन यहाँ पे आपको स्मोक ग्लेजिंग करके सेलेक्ट करना है। सो ये आपका ग्लास का प्लेस हो गया है। सो अभी जो हम लोग ने यहाँ पर ग्लास प्लेस किया ये आपका विजिबल नहीं है, तो हम लोग को फिर से विजिबिलिटी ग्राफिक्स पे जाना है, जाके आपका यहाँ से हम लोग को कर्टेन पैनल्स को सेलेक्ट करना है, ठीक है, देन ओके। सो अभी देखिए ये विजिबल है, ठीक है, बट हम लोग का जो इतना बड़ा ग्लास हम लोग ऐसे ही नहीं लगाते, सो हम लोग आपका इसको पार्ट वाइज कन्वर्ट करना पड़ता है, ठीक है। सो उसके लिए हम लोग को यहाँ पर जो आर्किटेक्चर है इस पर आपका कर्टेन ग्रिड हम लोग प्लेस करते हैं और मोलियंस भी प्लेस करते हैं, ठीक है। सो अभी हम लोग यहाँ पर देखेंगे, पहले कर्टन ग्रिड प्लेस करेंगे, ठीक है। तो आर्किटेक्चर के अंदर कर्टन ग्रिड पे जाके सेलेक्ट करके फिर हम लोग यहाँ पर प्लेस कर सकते हैं, ठीक है। एक तो इस तरीके से प्लेस कर सकते हैं, और आपका दूसरा टाइप है कि हम लोग ये ग्लास आपका जो स्लोपिंग है इसको हम लोग सेलेक्ट करके फिर हम लोग यहाँ पर एडिट टाइप पे जाके इसका डुप्लीकेट करके, ठीक है, तो स्लोप ग्लेजिंग टू बोल के हम लोग ने डुप्लीकेट किया है। सो यहाँ पर हम लोग चेंज कर सकते हैं आपका जो ग्रिड वन ग्रिड टू, ठीक है। सो यहाँ से हम लोग इसका यहाँ से हम लोग मैक्सिमम स्पेसिंग दे सकते हैं, और यहाँ पर इसका स्पेसिंग भी चेंज कर सकते हैं हम लोग। सो ग्रिड टू पे भी हम लोग यहाँ पर मैक्सिमम स्पेसिंग दे सकते हैं और यहाँ पर स्पेसिंग आपको डाल सकते हैं। और अगर आपको यहाँ पर फिक्स नंबर भी डालना है तो आप यहाँ पर फिक्स नंबर डाल के या फिर फिक्स डिस्टेंस भी डालना है तो डाल सकते हो। फिलहाल मैं मैक्सिमम स्पेसिंग रखा है मैंने यहाँ पर, फिर ओके, फिर अभी ये आपका प्लेस हो जाएगा। सो देखिए ये प्लेस हो गया आपका। अभी इसके ऊपर हम लोग को मूलियन प्लेस करना है, ठीक है। सो अभी हम लोग मूलियंस प्लेस करेंगे, उसके लिए हम लोग को आर्किटेक्चर पर जाना है और यहाँ पर जो मूलियंस है उसको सेलेक्ट करना है, ठीक है। सो यहाँ से प्रॉपर्टीज से आप उसका चेंज कर सकते हो, उसका जो टाइप्स है जो भी आपको लेना है। फिलहाल तो मैं रेक्टेंगुलर मूलियंस रखती हूँ, ठीक है। देन आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है, तो हम लोग यहाँ पर जितना भी हम लोग ने ग्रिड लाइन बनाया है जितना भी पार्ट्स बनाए उसको हम लोग को सेलेक्ट करना है। सो हम लोग ऑल ग्रिड लाइन्स देंगे, ठीक है, ऑल ग्रिड लाइन सेलेक्ट करेंगे। सो अभी हम लोग को इसके ऊपर क्लिक कर देना है आपको। सो ऑल ग्रिड लाइन ले लिया हम लोग ने, अभी इसके ऊपर आपको एक बार क्लिक कर देना है ग्रिड लाइन के ऊपर, ठीक है। देन अभी आपका प्लेस हो गया, ठीक है। तो आपको जितना भी स्पेसिंग का लेना है या फिर जितना भी नंबर्स का लेना है आप यहाँ से ले सकते हो आराम से। सो कुछ इस टाइप का आपका स्ट्रक्चर बन गया है। इस तरह प्लेस नहीं है, इस तरह भी प्लेस कर देते हैं। इस तरह भी प्लेस हो गया। सो देख सकते हो आप कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर बना है। सो अगर आपका ग्लास का बनाना है तो आपको इस तरीके से बनाना है। सो आपका जनरली हम लोग ग्लास का यूज करते नहीं है। सो आपका जो हम लोगों ने पहले बनाया तो उसका हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं।
सो अभी हम लोग इसमें फुटिंग प्लेस करेंगे. सो उसके लिए पहले हम लोग स्ट्रक्चर पे जाते हैं और आइसोलेटेड फुटिंग. अभी हम लोग यहाँ से आपका लोड फैमिली भी कर सकते हैं, देख लेते क्या क्या ऑप्शन है आपका. सो डॉक्यूमेंट्स में जाके आपका यूएस इंपीरियल, देन यहाँ पर कुछ स्ट्रक्चरल फुटिंग बोल के होगा. सो वो हम लोग को सेलेक्ट करना है. ये आपका स्ट्रक्चरल फाउंडेशन. सो यहाँ पर ज़्यादातर आपका देखिए पाई का ही है, अलग अलग टाइप का, ठीक है. सो बाकी का जो भी है आपका फाउंडेशन वो हम लोग क्रिएट करना पड़ेगा. सो अभी हम लोग पाइल का हम लोग को ज़रूरत नहीं है, रेक्टेंगुलर हम लोग ओपन कर लेते हैं. सो जैसे हम लोग आपका जो हम लोग कॉलम प्लेस करते हैं लेवल टू पे जाके, वैसे ही हम लोग को फुटिंग प्लेस करना है लेवल टू पे जाके. सो जैसे हम लोग आपका एड ग्रिड बोल के हम लोग कॉलम प्लेस करते हैं, वैसे भी यहाँ पर आपका ऑप्शन होता है फुटिंग प्लेस करने के लिए. सो सबसे पहले हम लोग एक लेवल बना लेते हैं, उसका माइनस पे एक लेवल बनाना है पहले हम लोग को, ठीक है. तो आपका लेवल पे जाकर तो जितना डेप्थ होगा फुटिंग का उतना का ही हम लोग को लेवल बनाना है, ठीक है. इक्लाइन तो हम लोग 4 फीट का ऑफसेट ले लेते हैं, ठीक है. सो जितना डेप्थ का आपका होगा उतना ही डेप्थ का हम लोग को लेना है, ठीक है. सो अभी हम लोग लेवल टू पे जाके प्लेस करेंगे फुटिंग को, ठीक है. तो आपका ये हो गया फुटिंग. अभी आप इसका साइज वगैरह भी चेंज कर सकते हैं. सो यहाँ से हम लोग इसका फाउंडेशन का आपका थिकनेस, विड्थ, फिर आपका लेंथ भी चेंज कर सकते हैं. तो हम लोग यहाँ पर इसका 4 फीट ले लेते हैं लेंथ. फिट ले लेते हैं, अप्लाई ओके. सो अभी हम लोग यहाँ पर 1x1 भी प्लेस कर सकते हैं या फिर हम लोग एड ग्रिड भी कर सकते हैं, ठीक है. सो एड ग्रिड करके आप सेलेक्ट करके प्लेस कर सकते हो. फिनिश कर देना है. सो आपका ये फुटिंग प्लेस हो गया है, बट ये आपका ग्राउंड पे नहीं रहता है. सो हम लोग को एक लेवल क्रिएट करना पड़ेगा अंडरग्राउंड. तो हम लोग ने ऑलरेडी क्रिएट किया है, तो हम लोग को देख लेते हैं एलिवेशन पे, ठीक है. सो अभी देखिए ये फुटिंग आपका लेवल 1 पे प्लेस है, मतलब आपका जो कॉलम है उसके नीचे प्लेस हुआ है. सो हम लोग को चेंज करना है इसका लेवल. सो पहले आप एक कॉलम को सेलेक्ट करके ऐसे प्रेस कीजिए तो आपका सब कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा. देन यहाँ पर देखिए बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर लेवल 2 पे दिखा रहा है आपका, बट ये आपका लेवल एक्यूरेटली लेवल 1 में प्लेस्ड किया हुआ है, ठीक है. फिर हम लोग को इसको लेवल 1 पे करना है, और जो हाइट ऑफसेट है इसको हम लोग को 0 करना है, ठीक है. और लेवल में अभी हम लोग को लेवल 3 करना है, ठीक है. देन अप्लाई. सो ये आपका एक्यूरेट लेवल इसका लेवल 1 है, बट आपका ग्राउंड पे आपका फुटिंग प्लेस नहीं होता है, तो इसलिए आपका लेवल 3 पे हम लोग ने इसका प्लेस किया है, ठीक है. सो अभी हम लोग इस पे एक कंक्रीट कॉलम प्लेस करेंगे, क्रिएट करेंगे, ठीक है. सो अभी हम लोग आपका 3D पे देख लेते हैं एक बार. सो नॉर्मली हम लोग फुटिंग के नीचे पीसीस ही भी क्रिएट करते हैं, प्लेस करते हैं, तो वो बाद में देखते हैं. पहले हम लोग कॉलम प्लेस कर लेते हैं RCC कॉलम, ठीक है. तो हम लोग को लेवल 1 पे जाना है. लेवल 2 पे हम लोग प्लेस करते हैं, ठीक है.
देखते हैं, यहाँ पर कॉलम लेना है आपका, जिन यहाँ पर हम लोग को कंक्रीट कॉलम आरसीसी कॉलम सेलेक्ट करना है। सो यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। अभी यहाँ से हम लोग इसका एडिट टाइप पे जाके इसका साइज थोड़ा कम करेंगे, ठीक है। सो डुप्लीकेट करके हम लोग 1 foot into 1 foot का कर देते हैं आपका, ठीक है। ओके, सो इसका हम लोग चेंज करते हैं ब्रेथ और हाइट 1 foot, इसका भी 1 foot कर देते हैं, देन ओके। सो अभी हम लोग एड ग्रिड करते हैं, फिनिश 3D पे देखते हैं। सो मैंने यहाँ पर जब लेवल 2 पे प्लेस किया आपका कॉलम, तो वो प्लेस नहीं हुआ, इसलिए हम लोग को लेवल 1 पे अभी प्लेस करना पड़ेगा कॉलम, ठीक है। सो एड ग्रिड, सो अभी लेवल 1 पे प्लेस करके देखते हैं प्लेस होता है कि नहीं। फिनिश 3D पे देख लेते, अभी प्लेस हो गया, देखिए। इसका थोड़ा साइज मुझे वो लग रहा है, इसका साइज थोड़ा चेंज करते हैं, छोटा हो गया। सो एडिट टाइप पे जाके इसका हम लोग 6 inch कर देते हैं इसका। अभी ठीक है, सो यहाँ पर आपका फुटिंग में प्लेस हो गया, आरसीसी कॉलम में प्लेस हो गया, ठीक है। सो अभी हम लोग इसमें पीसीसी ऐड करेंगे, उसके लिए हमें पहले लेवल 3 पे जाना है, ठीक है। देन यहाँ से आपका स्लैब स्ट्रक्चरल फाउंडेशन स्लैब सेलेक्ट करना है, ठीक है। सो ये वाला सेलेक्ट करना है, यहाँ पर हम लोग को ऑफसेट देना है। नॉर्मली आपका जो इसका होता है 75 to 150 mm का होता है आपका पीसीसी, फुटिंग से ज़्यादा होता है, तो हम लोग यहाँ पर नॉर्मली 75 ले लेते हैं अभी, ठीक है। फिर हम लोग यहाँ से ड्रॉ करते हैं, फिर फिनिश, फिर हम लोग अभी एलिवेशन पे जाके देखते हैं। सो ये आपका जो हम लोगों ने पीसीसी प्लेस किया है स्लैब, ये आपका साइड पे लगा है, देखिए फुटिंग का। सो अभी इसको हम लोग को नीचे लाना है, उसके लिए जो फुटिंग का हाइट है उसका हम लोग को यहाँ पर उसका हाइट ऑफसेट उतना ही डालना है। सो हम लोग देख लेते हैं इसका कितना आपका हाइट है। सो ये 1 foot 6 inch का है, ठीक है, तो उतना ही हम लोग डालेंगे। पहले हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं इस पर, देन यहाँ पर हाइट ऑफसेट हम लोग माइनस पे डालेंगे, अभी माइनस 1 foot and 6 inch, ठीक है। सो देखिए अभी प्लेस हो गया है, ठीक है। सो आपका अभी यहाँ पर पीसीसी प्लेस हो गया है, सो हम लोग लेवल 3 पे जाके इसको कॉपी या फिर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको ऐड कर देते हैं, सो एड का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं, तो इसका कलर पर 3 number डाल देते हैं।
सेलेक्ट करके इसको हम लोग यहाँ से प्लेस कर देंगे। सो अभी 3D पे देख लेते हैं प्लेस हुआ कि नहीं ठीक से। आपको इस तरफ कंप्लीटली प्लेस हो गया आपका पीसीसी, ठीक है। दूसरा तरफ हम लोग प्लेस कर देते हैं, मिरर कर देंगे हम लोग, प्लेस हो जाएगा आपका। इसको सेलेक्ट करके मिरर पिक लाइन प्लेस हो गया, आपको दोनों तरफ प्लेस हो गया। So that's all from today's part, and we'll continue in the next video. In the next video, we'll see how to place the bracing, flooring, and how to do the connection in the industrial shades. So if you found this video a little interesting one, then please like the video. And if you have any questions related to this video, then please comment in the section below. Till then, take care everyone. Goodbye. Thank you.